हेलो फ्रेंड्स, आपको बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, पटना में जो है वीडियो असिस्टेंट के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होना था, यहाँ पर देख सकते हैं आप। टाइपिंग टेस्ट के लिए इन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया है। इन्होंने पोस्टपोन जो डेट है पोस्टपोन कर दिया है वीडियो असिस्टेंट टाइपिंग के लिए। यहाँ पर जो बताया गया है कि टेक्निकल रीजन के कारण जो ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की शेड्यूल 28 जनवरी से लेकर 1 जनवरी जो था वो जो है इन्होंने पोस्टपोन कर दिया गया। इससे संबंधित जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ से जारी हो गया। यहाँ पर क्लिक करके आप जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके यहाँ पर जान सकते हैं। पटना जिला अंतर्गत कार्यपालक सहायक के पहले निर्माण हेतु 28 जनवरी से 1 फरवरी तक आयोजित होने वाले हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा अपरिहार्य तकनीकी कारणों से स्थगित की जाती है। परीक्षा की नई तिथि संबंधी जानकारी सभी अभ्यर्थियों को पुनः अवगत कराया जाएगा। तो इसकी जो भी नई तिथि होगी वो ऑफिशियल वेबसाइट पे या फिर आपको मैसेज के द्वारा बता दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इससे संबंधित कोई भी पेट्रोल की खबर आती है तो मैं आपको तुरंत तुरंत इस वीडियो के थ्रू इस चैनल पे लाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और वीडियो अपने दोस्तों का जरूर शेयर करें जो भी जिनका भी टाइपिंग टेस्ट का था। ठीक है, ताकि वो अपने कहीं चला ना जाए क्योंकि उनका टाइम वेस्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों कि आप जो है बिहार संबंधित कोई भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी जानना चाहते हो तो आप biharjobportal.com टाइप कर सकते हैं गूगल में। जिसे आप टाइप करेंगे तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको एक ही वेबसाइट पे सारी बिहार की जानकारी आपको प्रदान की जाती है। यहाँ पर आपको सभी जानकारी आपको दी जाती है, तो यहाँ पर आकर विजिट कर सकते हैं।